रसोई घर में उपलब्ध सबसे उत्तम उपचारों में जो सफलता दिलाने वाली है, खांसी है, जुकाम है, छींकें आती हैं, एलर्जी है, उसके लिए सबसे उत्तम है अदरक, गुड़, सरसों का तेल और अजवाइन। मुलेठी है, ये मुलेठी का पाउडर है। इस मुलेठी के पाउडर को शहद में मिला के चाटने से खांसी दूर होती है। नाम बता देता हूँ, ये बायोकेमिकल मेडिसिन है। तो सिलिसिया 12x है, सिलिसिया 12x है, काली मयूर 3x, काली मयूर 3x। नमस्कार, मैं हूं सुमित आजाद और एक बार फिर से स्वागत है ग्लोबी न्यूज की हेल्थ चर्चा के इस नए प्रोग्राम में। शायद ही कोई ऐसा घर होगा जिस समय इस समय किसी न किसी एक या दो या तीन व्यक्तियों को, बच्चों को या बुजुर्गों को खांसी की समस्या ना हो रही हो। तो अब चूंकि हर परिवार में, हर घर परिवार में खांसी की समस्या किसी न किसी को है, तो अब उसका उपचार बताने, वो भी आपकी रसोई चिकित्सा से बताने आ गए हैं स्वस्थ समृद्ध परिवार के स्वयं गोविंद सरन जी। तो सबसे पहले बहुत बहुत स्वागत है गोविंद जी आपका फिर से ग्लोबी न्यूज के इस खास कार्यक्रम में। बहुत बहुत धन्यवाद, वंदे मातरम। और सबसे ज्यादा कोटि कोटि नमन हमारे ग्लोबी न्यूज के सभी दर्शकों को, जिन्होंने हमें इतने प्यार से हमारा समर्थन दे रहे हैं और अनुभव भी शेयर कर रहे हैं। और जिस तरीके से कॉल्स आते हैं, कई कॉल्स को हम अटेंड नहीं भी कर पाते हैं, तो उनके लिए माफी। और जिनसे भी बात होती है और बात होने के बाद जो रसोई घर को अपनाकर और अपना अनुभव भी शेयर कर, क्योंकि रसोई घर वाकई ब्रह्मांड की प्रथम औषधालय है। और इस चीज को जन जागृति के रूप में, जागरूकता के रूप में हम सब काम कर रहे हैं। और इसमें जो अनमोल सहयोग जन जन तक पहुंचाने में, हम एक जगह बैठे हैं और सैकड़ों और लाखों परिवारों तक पहुंचाने में जो साथ मिल रहा है, वो सुमित भाई का, तो इसके लिए भी कोटि कोटि नमन है। और आप सबको पुनः बारंबार कोटि कोटि नमन कि आप रसोई घर की तरफ लौट रहे हैं, अपने रसोई घर को जानने और पहचानने का प्रयास कर रहे हैं। तो इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद भी। बिल्कुल। तो इससे पहले कि आप से मैं अब जरा कुछ उपचार पूछूंगा खांसी के, ऐसे उपचार जो रसोई में रखे हुए कुछ मसालों से बड़ी आसानी से कर सकते हैं हमारे दर्शक। लेकिन अभी जो दिल की बात आ रही है आपकी, खासकर फ्रेम को देख करके, जिस तरह से पीछे भी एक तस्वीर है, आप बैठे हैं, ऐसा मुझे प्रतीत हुआ कि वो एक आईना दिख रहा है मुझे, कि जैसे दर्पण में जो राजीव भाई दिखाई दे रहे हैं, तो वो राजीव भाई सामने से आकर के जिस तरह से आपके, हालांकि कर्म में और हमारे सब दर्शक जानते हैं, तो मुझे बड़ा अच्छा लगा जब आप बोल रहे थे। तो मुझे, मैं राजीव जी को देख रहा, आपको देख रहा, और ऐसा लग रहा कि वही वो उधर दर्पण में है राजीव जी, और इधर एक राजीव जी जो है आगे बैठे हैं। तो बड़ी अच्छा कार्य है। चलिए, तो अब आगे शुरू करते हैं और बिना किसी देरी के। तो गोविंद जी, समस्या तो आपने सुन ली कि खांसी। अब सर्दियों में खासकर ज्यादातर जो खांसी हो रही है, हालांकि खांसी अलग अलग टाइप की होती है, कुछ लोगों को सूखी खांसी होती है, कुछ अलग अलग टाइप की। तो मैं चाहता हूं इस वीडियो के माध्यम से किसी भी प्रकार की खांसी हो, सब उपचार जो संभव है बड़ी सरलता से लोग कर सकते हैं, चाहे वो रसोई में रखे हुए मसालों का हो या कुछ आयुर्वेदिक जड़ी बूटी हो, या फिर आप सुझाव के तौर पर होम्योपैथी कुछ मेडिसिन बताना चाहें, आप एक तरफ से बता सकते हैं। जी। जैसे ही खांसी आती है, घर परिवार सारे परेशान होने लगते हैं, जिसको होती है वो भी और जो बगल में होता है उसे भी। कई बार क्या होता है कि बड़े लोगों की खांसी होती है तो बगल में जो बैठा होता है वो इसलिए परेशान होता है कि वो अगर किसी से फोन पे बात कर रहा है या कोई काम कर रहा है तो उसका भ्रष्ट हो रहा है, तो उससे परेशान हो जाता है। और कई हम उनकी चिंता करते हैं, इसलिए परेशान रहते हैं। तो सही मामले में जो खांसी से पीड़ित है, क्योंकि मैं खुद ही एक ऐसा इस चीज का अनुभव रहा है बचपन से कि मैं बहुत कुकर खांसी, मुझे तो कुत्ते वाली खांसी होती थी, कुकर खांसी, उससे मैं पीड़ित था। हमने, मेरी दादी नानी ने बचपन से ही हमें बजाय की दवाइयों पे डालने के, अगर शायद उस वक्त अप्राकृतिक दवाइयां अगर मेरे शरीर को दी गई होती तो शायद मैं का रोगी बन के आज होता। लेकिन उस जमाने में हमारी दादी नानी ने परंपराओं में जो भी ज्ञान थे उनको अपना के और मुझे स्वस्थ करने का प्रयास करी और स्वस्थ रहा। और जब से मैंने भाई राजीव दीक्षित जी को सुना, उसके बाद से तो ऐसा लगा कि सारी चिकित्सा, सारा तकलीफ, जो शारीरिक कष्ट कह सकते हैं, रोग का नाम लेते ही हाथ पैर फूलने लगते हैं, लेकिन शारीरिक कष्ट अगर होता है
तो हमारे रसोई घर में बहुत सारी चीजें पड़ी हैं जिससे हम दूर कर सकते हैं। मैं आप लोगों को आज बहुत ही सर्वसाधारण, जो पिछले 6 सालों से भाई राजीव दीक्षित जी को सुनकर स्वस्थ समृद्ध परिवार निर्माण के प्रयास में रसोई घर ब्रह्मांड की प्रथम औषधालय जागरूकता अभियान के तहत जो हम काम कर रहे हैं और उसमें जो परिणाम मिले हैं, परीक्षित उपचार जिसे कहते हैं, उन्हें भी शेयर करूंगा। कुछ नए सिरे से जो जानकारियां हैं वो भी हम शेयर करेंगे, क्योंकि हम भाई हैं और प्रतिदिन कुछ न कुछ नया ढूंढने का प्रयास करते हैं, तो उसमें नई नई चीजें भी जानने को मिलती है। आज मैं आपको बताता हूँ, सबसे पहले भाई राजीव दीक्षित जी के व्याख्यानों से जो खांसी का उपचार मिला उसकी जानकारी। अदरक का रस, तुलसी के पत्तों का रस हल्का गर्म करके शहद मिला के चाटने से बड़े हों, बच्चे हों, नवनिहाल हो, मात्रा, यहाँ पे सिर्फ बात आती है, उपचार तो वही है, औषधियां वही हैं, सिर्फ उम्र के हिसाब से उसकी मात्राएं बढ़ती और घटती जाती है। नवनिहाल है, छोटे बच्चे हैं, नवजात शिशु है, तो आप उसे एक एक बूंद करके आप चटाते रहिए। थोड़ा बड़ा है, 10-10 बूंद दे दीजिए। उससे भी बड़े हैं तो एक एक चम्मच दे दीजिए। जिस तरीके से सपोजेड हमारे पास डॉक्टर की दवा आती है, सिरप आता है, तो सिरप क्या जाता है, बच्चों को 5 बूंद ड्रॉपर से देने की होती है और बड़े को बोला जाता है 2 चम्मच 4 चम्मच ले लो। तो इस तरीके से हम सबसे सरल। उसके बाद जो 2016 में एक ऐसा उपचार जो रसोई घर में पड़ा हुआ, किसी बहन है, मुझे आज नाम याद है, मैं उनका नाम, क्योंकि उन बहनों के माध्यम से आज हम भाई बनने को तैयार बैठे हैं, तो उनका मैं कभी योगदान नहीं भूल सकता। कनक बहन बनारस से हैं। एक ग्रुप चलता था व्हाट्सएप पे, उसमें मैसेज आया रात के 10 बजे, मेरे पति को बहुत तेज खांसी हो रही है। तो राजीव भाई की लिखी गई किताबें और राजीव भाई के व्याख्यान, इन सबको सुनकर जो जानकारी मिली थी, तो मैंने उनसे बोला आपके घर में अदरक है? कह रहे हाँ जी अदरक है। अजवाइन है? हाँ जी है। गुड़ है। सरसों का तेल है। मतलब ये 4 चीजें, ऐसा कोई घर हो जिस घर में ये चीजें नहीं होती। तो मैंने दीदी को बोला आप उनको थोड़ी थोड़ी मात्रा में उसे चबा के खाने को दे दीजिए। और शायद हमें इस कार्य को पूरी लगनता से समाज में जागरूकता के रूप में करना था, जो कि एक ही खुराक में, जो बहुत भयंकर तरीके से, क्योंकि जबकि उनका बैकग्राउंड है, उनकी एलोपैथी की मेडिसिन के स्टोर्स हैं बनारस में, तो आप वो दवाइयां ले रहे थे फिर भी आराम नहीं पड़ रहा था, और रसोई घर की ये औषधि उस दिन चमत्कारी रूप से काम करी। तो मैं तो ये कहना चाहता हूँ कि हमें परमात्मा ने आप लोगों के आशीर्वाद से चुना है, रसोई घर को ब्रह्मांड की प्रथम औषधालय साबित करने के अभियान के लिए हमें कर्म योद्धा बनाया है। तो ये चमत्कारी परिणाम मिला, और ये मिला, और उसके बाद जब इसका प्रयोग जब जब हमने किया है, इसका परिणाम बहुत ही उत्तम रहा है। सबसे रसोई घर में उपलब्ध सबसे उत्तम उपचारों में जो सफलता दिलाने वाली है, खांसी है, जुकाम है, छींके आती हैं, एलर्जी है, उसके लिए सबसे उत्तम है अदरक, गुड़, सरसों का तेल और अजवाइन। चबा चबा के खाना है। हाँ, उस वक्त हमें इस चीज का ज्ञान नहीं था कि सूखी खांसी में इसको कैसे इस्तेमाल करेंगे और गीली खांसी में कैसे इस्तेमाल करेंगे। 2016 में इस चीज का ज्ञान नहीं था। जब यही उपचार हमने दूसरे को बताया और उनको आराम नहीं मिला, तो थोड़ा सा अटपटा सा लगा। लेकिन जब हमने उन्हें बोला कि इसको खाने के बाद पानी मत पीजिए, तो पता चला पानी नहीं पीने पे ये गीली खांसी में बहुत अच्छा काम कर गया। अच्छा। तब सूखी खांसी में, और सूखी खांसी में इसको खाने के बाद हल्का गुनगुना पानी पीना, तो ये भी अपने आप में हमें सिखा दिया और आप लोगों के आशीर्वाद से। मैं ये बहुत ही कारगर उपचार है। इसके अच्छा, अलावा इसमें कितना कितना तेल लेना, ये जो चारों चीज आपने बताई थी ये एक साथ चबानी है, तो कितनी कितनी मात्रा लें, बराबर मात्रा में सब, या कोई कम ज्यादा होगी इसमें? देखिए, मात्रा तो बल के अनुसार है, उम्र के अनुसार है, उसके स्वाद ठीक के है। अनुसार। जैसे छोटा बच्चा है तो चने के दाने के बराबर अदरक ले लिया, 2-3 चुटकी अजवाइन ले ली, 5 बूंद सरसों का तेल ले लिया और घी ले लिया, ठीक। गुड़ ले लिया। वो बच्चा चबा गुड। चबा के खाएगा, और उसके बाद थोड़ी देर तक उसको पानी नहीं पीना है। अगर तो बहुत ज्यादा है खांसी का तो 2-3 बार करें, और रात को तो जरूर करें, ताकि रात को सोने से पहले करें। पूरी रात में ये अच्छे से अपनी बॉडी पे काम करेगा। तो ये है
बड़े हैं तो मात्रा थोड़ी ज्यादा कर सकते हैं, मतलब आप अच्छा, आधा चबा नहीं कट्टा। सकते, जो जो बच्चे जैसे चबा नहीं सकते उसको तो क्या कुछ पीस करके या ऐसा लिक्विड फॉर्म में बना करके दे सकते हैं? हाँ हाँ, बड़े आराम से इसको, जैसे अदरक ले लिया, अजवाइन ले ली, गुड़ ले लिया, सरसों का तेल लिया, इसको पीस दिया, चटनी की तरह लेप जैसा बन गया। च्यवनप्राश का जैसे अब लेहा जाता है, जैसे अपने आयुर्वेद में सितोप्लादी चूर्ण है, खांसी की बहुत अच्छी दवा है। जब आपको कफ वाली खांसी है तो शहद के साथ, और सूखी खांसी है तो घी के साथ मिला के चाटना होता है, तो उस तरीके से चाट सकते हैं। ये सबसे सरल है। राजीव भाई का जो ये उपचार है, तुलसी के पत्ते, अदरक का रस और शहद, ये भी बहुत ही चमत्कारी है, इसमें कोई दो राय नहीं है। आप इसे भी अपनाएं, अपने नवनिहालों को भी दे सकते हैं। नवनिहालों को जब हम इस कार्य को करें, तो राजीव भाई ने कहा था कि किताबें हैं, अनुभव है, ज्ञान है, और इकट्ठा करके आप इसे इकट्ठा करें। जब राजीव भाई के व्याख्यान में तो खांसी का 1 या 2 उपचार सुनने को मिला, लेकिन उनकी लिखी हुई किताब 20 उपचार सुनने को मिला। जब हम इस क्षेत्र में कार्य करने लगे, पढ़ने लगे, बड़े बुजुर्गों से पूछना शुरू किए, आयुर्वेद के ग्रंथों का अध्ययन करने लगे, तो पता चला कि सैकड़ों नहीं हजारों उपचार है। मतलब रसोई घर में पड़ी हुई, जैसे सपोज दैट ये मुलेठी है, जी, मुलेठी है, ये मुलेठी का पाउडर है। इस मुलेठी जी, के पाउडर को शहद में मिला के चाटने से खांसी दूर होती है। जो नहीं जी, चाट सकते, मुलेठी का काढ़ा बना के पीते हैं तो इससे खांसी ठीक होती है। तो जी, इस तरीके से मुलेठी है, दालचीनी है, दालचीनी का काढ़ा बना के पीजिए, दालचीनी को शहद में मिला के चाटिए, इससे सांस लेने की तकलीफ भी दूर होती है और खांसी भी दूर होती है। जी, काली मिर्च है, घर में काली मिर्च पड़ी हुई है, ये अपना शहद है, कुछ नहीं कर सकते तो शहद को हल्का चाटते रहें, इससे भी खांसी ठीक होती है। अच्छा, बशर्ते कि किसका कैसा प्रकोप है, उसके हिसाब से हम उसकी डोज और अलग अलग चीजें इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन रसोई घर में पड़ी हुई बहुत सारी चीजें, पिपली है, ये छोटी पिपली, जी, पिपली है, तो ये पिपली पाउडर मतलब बना के शहद में मिला के चाटते हैं, क्योंकि आयुर्वेद, अपने आयुर्वेद में दुकानों पे हमें मिलता है एक त्रिकुटा नाम का, जिसमें होता है जी, काली मिर्च, सौंठ और पिपली, तीनों बराबर मात्रा में मिलके वो त्रिकुटा कहलाता है। तीनों को, उसको को भी शहद में मिला के चाटते हैं, तब भी खांसी ठीक होती है, जुकाम ठीक होता है। और सिर्फ पिपली है तो सिर्फ पिपली को मुंह में रखे रहिए, इससे जो लार बनती है, इस लार को आप चूसते रहिए, तो इस तरीके से खांसी का प्रकोप, खांसी ठीक होता है। कुछ नहीं कर सकते तो मुंह में गुड़ रख के, गुड़ है, जी, तो फिर अभी जितना है कि हमारा प्रकोप कैसा है उसके हिसाब से बहुत सारी चीजें। फिटकिरी है, फिटकरी है, फिटकरी का पाउडर बना लेते हैं। पाउडर बना के मतलब पहले फिटकरी को पाउडर बना के तवे पे रखते हैं धीमी आंच पे, तो फिटकरी क्या होता है, तवे पे चिपक जाती है। जब उसका पानी का अंश जल जाए तो उसको चक्कू या चम्मच से छुड़ा ले, छुड़ाने के बाद उसको पाउडर बना के, ये पाउडर कहलाता है फुलाया हुआ फिटकरी, फुलाई हुई फिटकरी, फिटकरी का भस्म भी कह सकते हैं। इसको शहद के साथ मिला के लेने से खांसी ठीक होती है। इसे घी के साथ मिला के लेते हैं तो खांसी ठीक होती है। इसको मतलब अब फिटकिरी क्या होता है, बहुत ही कसैला और अटपटा सा लगता है, तो इसको हम कहते हैं कि जितना आप फिटकिरी लेते हैं, 1 चम्मच फिटकिरी है तो कम से कम 5 चम्मच आप इसमें बूरा पाउडर, मिश्री का बारीक पाउडर, या खांड जो होता है उसे आप मिला लें। उसमें से 1 चम्मच गुनगुने पानी से या सादे पानी से, गुनगुने पानी से कब लेना है, सादे पानी से कब लेना है, ये होता है हमारा, डिसाइड करता है कि खांसी कौन सी है, सूखी है या गीली है। अगर गीली खांसी है यानी उसको सुखाना है, तो उसे हमें गर्म से लेना है। सूखी खांसी है तो उसको हल्का गीले से ठंडे पानी से लेना है। तो इस तरीके से हम प्रयोग करके हम खांसी से बच सकते हैं। सुहागा है, अपने रसोई घर में सुहागा हर कोई जानता है, फुलाए हुए सुहागे का बारीक पाउडर, फिटकिरी का बारीक पाउडर, काली मिर्च का पाउडर, दालचीनी का पाउडर, इन सबको एक एक चुटकी, ज्यादा नहीं, सिर्फ एक एक चुटकी शहद में मिला के चाटिए, खांसी का प्रकोप खत्म होता है। हमारे इन्फेक्शन जो होते हैं, फेफड़े में इन्फेक्शन हो रखा है, गले में इन्फेक्शन हो रखा है, वो ठीक होता है। जिन जी, छोटे बच्चों को, खास करके जो छोटे बच्चे हैं या बड़े बच्चे हैं या बड़े हैं, अगर खांसी का प्रकोप बहुत ज्यादा है तो एक चीज का खास ख्याल रखें कि कब्ज को दूर करें, कब्ज को दूर करें। छोटे बच्चों के तो हमारी दादी नानी कहते थे कि सरसों का तेल ही उसके मल द्वार में लगा दो, तो अच्छा, इस तरीके से अगर बच्चों में लगाया जाता है तो बड़ों में भी लगा लें।
मलद्वार में खांसी मतलब सरसों का तेल लगा लें, अरंड का तेल लगा लें, पेट साफ करने वाली दवाइयाँ खा लें 2 दिन, जैसे अपने घर में अरंड का तेल है, रात को 2-3 अरंड का तेल गुनगुने पानी से पी के सो जाएं, सुबह पेट साफ होगा तो खांसी भी दूर हो जाएगी। अभी बात हो रही थी कि हम लोग अध्ययन के दौर में हैं, सीखने के दौर में अनुभवों को इकट्ठा करते हैं। तो कल हमने एक चीज पढ़ी, यहाँ पे ठंड के मौसम में अगर जुकाम और खांसी और सर्दी लगे तो सिर्फ और सिर्फ बिना किसी दवा के भी अपने 10 सेकंड के मतलब 10 मिनट के अंदर अंदर अपनी खांसी और जुकाम को ठीक कर सकते हैं। वो एक ये मुद्रा है, जैसे अच्छा ये मुद्रा इस मुद्रा मतलब ये जो बायां हाथ का अंगूठा है इसको ऊपर रखना है और इन सबको अच्छे से दबा के रखना है। ये इसको दबाने से अगर 10 मिनट हम दबाते हैं तो इससे हमारा अग्नि तत्व, हमारे शरीर की अग्नि प्रबल होती है, यानी हमारे को ठंड का प्रकोप हमारे शरीर का अब ऐसा क्यों है? अब देखिए, जब चिड़कती ही ठिठुराने वाली ठंड होती है तो लोग कैसे ऐसे करे होते हैं, इस तरीके से मतलब अपने अंदर की गर्मी को उत्पन्न करते हैं दबा के, और ठिठुरता हुआ आग ताप रहा होता है ऐसे तो ऐसे करके बैठा होता है। तो ये चीज अग्नि यानी हमारे ठंड के प्रकोप में हम जुकाम है, खांसी है या ठंड बहुत लग रही है तो उसमें इस चीज का बहुत अच्छा रोल है, जहाँ पे कुछ खाने की जरूरत नहीं है और आप अपने शरीर के अंदर की गर्मी को उत्पन्न कर सकते हैं। तो ये मुद्रा है, तो इस मुद्रा को भी करके अपने सर्दी, खांसी, जुकाम को 10 मिनट अगर हम करते हैं इसे नष्ट कर सकते हैं। बहुत सारे उपचारों में तुलसी के पत्ते, जैसे हमने कहा कि जो लोग नहीं रस ले सकते, काढ़ा बना सकती है, तुलसी के पत्ते लें, काली मिर्च लें, अदरक लें, अजवाइन लें, लौंग लें, जो भी है उन सबको कूट पीस के पानी में डाल के उबाल के फिर उसके स्वाद के अनुसार उसमें गुड़ मिला लें या शहद मिला लें। सिरप की तरफ भी बना सकते हैं, जैसे दालचीनी है, काली मिर्च है, तुलसी के पत्ते हैं, अजवाइन है, लौंग है, जो भी हमारे खांसी नाशक जो हैं औषधियां, उन सबको लेके 1 गिलास पानी में उबालें। जब वो पानी चौथाई रह जाए, 1/4 रह जाए, तो उसको छाने और उसमें शहद मिला के रख लें, तो एक तरह से सिरप हो गया। उसमें से आप एक 2-2 चम्मच, बड़े हैं छोटे हैं, इस तरीके से आप सेवन कर सकते हैं। आप एक दिन बनाएं, पूरे दिन सेवन करें, अगले दिन बनाएं, फिर सेवन करें। इस तरीके से हम अपने खांसी को ठीक कर सकते हैं। खांसी के होम्योपैथ में भी बहुत उपचार है और आयुर्वेद, मुझे आज भी याद है, झूठ नहीं बोलूंगा क्योंकि मैं हमेशा सच, क्योंकि जमीनी स्तर का ज्ञान है, जमीनी स्तर की बातें हैं, तो मैं आप लोगों के भाई जैसी बातें करना चाहता हूँ और दिल से बात करना चाहता हूँ। जब मेरा 25 अक्टूबर 2020 पहला इंटरव्यू सुमित भाई के चैनल पे पहली बार हुआ था, तो उस वक्त जब सुमित ने कुछ सवाल किए थे आयुर्वेद से संबंधित, तो उस वक्त मैं अंदर ही अंदर चुप हो गया था, क्योंकि मुझे आयुर्वेद की दूसरी चीजों का ज्ञान था लेकिन आयुर्वेद की दवाइयों का ज्ञान नहीं था। और उसी दिन रोहतक की बहन का फोन आया कि उनके पति को गले में दिक्कत है, मतलब उससे पहले दिक्कत बता रही थी, हमने घरेलू उपचार बताया, उससे थोड़ा सा आराम मिल रहा था लेकिन पूरा आराम नहीं मिल रहा था। तो फोन आया उसी दिन, तो मैंने उनको बोल रखा था कि दीदी मैं रात को ना होम्योपैथ की दवाई या कुछ बात आपको लिख के भेजूंगा। और उसी बीच में हमारा व्यू हुआ और वहां पे मुझे हुई, तो मैंने आयुर्वेद की जो दवा का जैसे किताब है उसमें हमने बुक्स उस दिन पढ़ी, तो एकाएक क्या हुआ कि जब पेज पलटा, मैं उस दीदी के लिए, उन दीदी के पति देव के लिए मैं होम्योपैथ की किताब पढ़ना था, क्योंकि मैं होम्योपैथ के प्रति ज्यादा जागरूक था मैं। लेकिन क्या हुआ कि सुमित भाई की वजह से वो आयुर्वेद की किताब खुली, और जब खुला और जो पेज खुला, उस पेज में लिखी दवा को पढ़ा तो पता चला कि वो दवा उस वक्त महामारी के दौर में चल रही सारे लक्षणों की दवा थी। और उसके बाद रात को ही मैंने मैसेज किया और उन्होंने अगले दिन लेके आए। जैन साहब अपनी दुकान पे उस गोली की 2-2 गोलियां दिन में 4 बार चूसे, रात को फोन आता है, उनको 90% आराम मिल गया। और उसके बाद मैंने उनके ऊपर पोस्ट बनाया था, उस पोस्ट को भेजा था। तो क्या हुआ कि उनकी मार्केट में, रोहतक की मार्केट में उनके कई सारे जानकार भाइयों ने उसी वक्त
वो दवा लेके आए अपने अपने घरों के लिए, और उस दवा का नाम था बयोसादी बटी, आयुर्वेद की बयोसादी बटी, जो जिसके घटक भी रसोई घर की औषधि है, मतलब उसके जो बनाने की है, जो उसमें सामान मिला हुआ है, तो रसोई घर की औषधि है, उसमें दालचीनी है, मुनक्का है, तो ये सब चीजों से बन के वो बयोसादी बटी बनी। जुकाम पे काम करती है, खराश में काम करती है, हार्ट की दिक्कत, सांस लेने में दिक्कत हो रखी है, उस पे काम करती है। तो आयुर्वेद की 3 बटियां, उस दिन से आयुर्वेद के प्रति, आयुर्वेद की दवाइयों के प्रति थोड़ा सा गहन अध्ययन करना शुरू किया, तो पता चला कि आयुर्वेद में हमारी जब मोनिका बहन है, आप सभी जानते हैं, 1-2 बार आपने देखा होगा, मोनिका बहन को भी पूछी तो उन्होंने कहा कि बयोसादी बटी का बड़ा अच्छा मिला है, तो बयोसादी बटी अपने बोली लाने के लिए, तो वहां पे मिला नहीं, तो दुकानदार ने इलादी बटी दिया, और वो इलादी बटी का सेवन करी। अगले दिन आया, भैया मैंने इलादी बटी का सेवन किया, उससे मेरा जो खांसी की जो दिक्कत थी, जो रसोई घर की हम जो चीजें कर रहे थे, उससे उतना आराम नहीं मिल रहा था, और काम काज भी होने के नाते मुझे ये चीजें थोड़ा सा जल्दी ठीक करना होता है, नहीं तो दिक्कत होती है। और चल भी रहा था, आपको पता ही है 2020 क्या चल रहा था, तो उस दौर में तो हमें लगे हाथ, परमात्मा की कृपा से दूसरी बटी का ज्ञान मिल गया, लवनादी बटी का। मैं इस तरीके से जब पढ़ना शुरू किया, तो उसमें एक लवनादी बटी, जो हमारी लौंग, जिसका मुख्य घटक लौंग है, तो आयुर्वेद लवनादी बटी, इलादी बटी और बयोसादी बटी, इन तीनों बटियों अपने गुणधर्म के हिसाब से, अपनी उपलब्धता के अनुसार अगर इसका सेवन किया जाए, तो आयुर्वेद की मात्र इन दवाओं से, जैसे आयुर्वेद में चूर्ण है, तालिस्वादी चूर्ण है, कई सारे चूर्ण है जो खांसी को ठीक करते हैं, लेकिन अगर बटी की बात करें तो ये 3 बटियां बहुत ही अच्छी है, हमें स्वस्थ समृद्ध परिवार के उसमें बहुत अच्छा काम आया है, तो आयुर्वेद में बहुत अच्छा है। होम्योपैथ की अगर हम बात करते हैं, तो होम्योपैथ आयुर्वेद से ही बनने वाली, आयुर्वेद में आता है बसा, अड़ूसा बोलते हैं, ये मैं आपको बताना भूल गया कि खांसी, अड़ूसा का रस शहद के साथ मिला के सेवन करने से खांसी दूर होती है। फेफड़े के कैंसर, अगर फेफड़े का कैंसर हो जाता है, तो उसमें, जैसे कैंसर के इलाज में काफी सारी औषधियां हैं, लेकिन फेफड़े के कैंसर अगर हो जाता है, तो उसमें इस औषधि को नहीं भूलते। तो इस तरीके से इसी औषधि से जो होम्योपैथ की दवा बनती है, उसका नाम है जस्टिसिया। लेकिन जस्टिसिया, हम इसका एक मदर टिंचर का प्रयोग करते हैं। ये मदर टिंचर की, छोटा बच्चा है तो 5 बूंद, बड़े हैं तो 15 बूंद आधे कप पानी में मिला के दिन में 3 से 4 बार लेते हैं, तो खांसी, निमोनिया, एलर्जी, इसमें बहुत अच्छा काम करती है जस्टिसिया। मतलब ये ऐसी दवा है कि मैं खुले तौर पे बोल सकता हूँ कि ये दवा कोई भी कभी भी ले सकता है, इसके दुष्प्रभाव नहीं है, लेकिन फिर भी जागरूकता का काम कर रहे हैं, इसलिए हम किसी को मेडिकल एडवाइस नहीं देते हैं। हम कहते हैं कि आप अपने नजदीकी चिकित्सक से या अपनी सोच समझ से ही इस्तेमाल करें दवाओं का। सूखी खांसी हो रही है, तो जो प्रैक्टिस के तौर पे कहते हैं कि एक भाई होने के नाते मैं समाज सेवा में जो कार्य कर रहा हूँ, राजीव भाई को सुनने के बाद होम्योपैथी का, और जो हमारे डॉक्टर वेद प्रकाश जी हैं, उनके अध्ययन से और किताबों के अध्ययन से जो जानकारी मिली, तो उसमें सूखी खांसी में हम इस्तेमाल करते हैं होम्योपैथ की एकोनाइट, हिपर सल्फर और स्पोंजिया। एकोनाइट, हिपर सल्फर और स्पोंजिया, ये तीनों 30 पावर की 2-2 बूंद दिन में 3 से 4 बार अगर हम लेते हैं, तो सूखी खांसी में बहुत ही अद्भुत लाभ मिलता है। जब किसी को ना मिले, तो आप अपने नजदीकी चिकित्सक के मार्गदर्शन में लें। और ऐसे भी हम खुले तौर पर कर रहे हैं, हाथ जोड़ के विनती कर रहा हूँ कि किसी को बुरा लगे कि वो डॉक्टर नहीं है, हमने इसके परिणाम पाए हैं, अनुभव मिले हैं, तो उस अनुभवों के आधार पे हम बता, अनुभव के आधार पे खांसी जो पसलियां चलने लगे, छोटे बच्चों में होती है पसली चलने की शिकायत होती है, बड़े में भी होती है, तो उसमें हम होम्योपैथ की एक दवा है एंट्रीम टार्ट, उसका प्रयोग करना चाहिए। और मैंने किया है अपने बच्चे के ऊपर, अपने नजदीकी रिश्तेदारों के ऊपर, और हमारे जो ग्रुप में ट्रस्ट है, जिनका विश्वास है, उन सभी के अनुभव के आधार पे कह रहा हूँ कि होम्योपैथ की एंट्रीम टार्ट बहुत अच्छी दवा है। इसके अलावा भी बहुत सारी दवाइयां हैं होम्योपैथ में। ब्रोनिया है, खांसते खांसते पूरे बदन में दर्द हो तो ब्रोनिया काम करती है। खांसते खांसते अगर चेहरे पे लालीपन आ जाए, मतलब चेहरा लाल हो जाए,
तो बेलाडोना काम करती है। तो इस तरीके से आप अपने होम्योपैथ का प्रचार हम करना चाह रहे हैं कि होम्योपैथ में की तरफ आप ध्यान करके अपने परिवार को अप्राकृतिक दवाओं से बचा सकते हैं, उसके दुष्प्रभाव से बचा सकते हैं, इसलिए हम ये बातें कर रहे हैं। हाँ, एक और सफलता जो मुझे मिली है बायोकेमिक सप्लीमेंट, जो होम्योपैथ की सप्लीमेंट मेडिसिन होती हैं, मिनरल्स की मेडिसिन, उनकी मदद से ये 4 दवाओं का मैं इनके नाम बता दूंगा। ये 4 दवाएं हैं। इन दवाओं के प्रयोग हम अपने खांसी के प्रकोप को, तीसरी दवा ये है, नाम बता देता हूँ, ये बायोकेमिक मेडिसिन है। तो सिलिसिया 12x है, सिलिसिया 12x है, काली मयूर 3x, काली मयूर 3x जी। तीसरी है नेट्रम मयूर 3x जी। और चौथी दवा है काली सल्फ 3x। ये 4 होम्योपैथ की दवाई है, बायोकेमिक मेडिसिन है। इन एक एक गोली आप दिन में 3 से 4 बार 5 बार मुंह में रख के चूसते हैं तब भी, या 1 कप आधे कप गुनगुने पानी में घोल के पीते हैं तब भी, या इनका बारीक पाउडर करके नवजात शिशुओं को माँ के दूध में मिला के चटाते हैं, तो उससे बस ये है, जो नवजात शिशु है तो एक एक गोली, जो 4 गोलियां होंगी उसकी 4 खुराक में, यानी सुबह शुरू में ही आप बना के रखते हैं, लेकिन उसको पूरे दिन में दे दें। लेकिन जो बड़े हैं तो एक एक गोली दिन में 4 बार, इस तरीके से प्रयोग करके खांसी के किसी भी तरह के प्रकोप से अपने शरीर के सप्लीमेंट को पूरा करके, मिनरल्स को पूरा करके हम मतलब अपने खांसी का जो रोग से हम नष्ट कर सकते हैं। इन बताए गए जो उपचार हैं, एक जागरूकता अभियान के तहत बताया जा रहा है। इलाज के रूप में कह ले कि अगर हमने इलाज किया है, इलाज बता रहे हैं, तो उसके लिए नहीं, ये जागरूकता है, आप इसे करें, दुष्प्रभाव नहीं। और दवाओं का खास करके हमारी वजह से जो भी दवाएं बताई गई है, उन दवाओं का प्रयोग हमारे कहने से ना लें, अपने नजदीकी चिकित्सक के परामर्श से ही। बिल्कुल। तो चलिए, ये बहुत सारे उपाय थे जिसमें कि बहुत सारे सरल और रसोई चिकित्सा के उपचार हैं, पहले उनको ही ले लें। और मेरा भी अनुभव है, कई सारे नुस्खे गोविंद जी ने हमें खुद भी बताए, तो मैंने परिवार में इस्तेमाल किए हैं, खासकर जो शहद वाले जो बताया था, तो पत्नी को आराम मिला, मैंने खुद देखा है। तो ऐसे में दवाइयों की आवश्यकता ही नहीं होनी चाहिए। तो रसोई में रखे हुए जो भी नुस्खे बताए हैं, आपकी सहायता के लिए कोशिश करूंगा कि गोविंद जी से ये सारी चीजें लिखित रूप में लेकर के मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, ताकि आपको वो बाद में पढ़ने में आ जाएं और आप आसानी से उन सभी नुस्खों को घर पर आजमा लें। तो चलिए, इस कार्यक्रम में इतना ही, और बहुत बहुत धन्यवाद गोविंद जी, आपने इतनी सारी जानकारियां हमारे दर्शकों को दी, और सभी दर्शकों का इस वीडियो से जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और कोई आखिरी संदेश हो गोविंद जी हमारे दर्शकों के लिए, तो आप दे सकते हैं। जी, संदेश नहीं, विनती है जी। मैं आप सभी से एक ही विनती करना चाहता हूँ कि जी, आप चिंतन करें, मनन करें कि क्या आप अपने पुराने जो आपके दादा दादी जो थे, उसके जैसे दादा दादी बन सकते हैं क्या? आपके दादा दादी ने आपके लिए, आपको स्वस्थ रखते हुए आपके लिए समृद्धि छोड़कर गए, क्या हम आने वाले अपनी पीढ़ी के लिए उन्हें स्वस्थ रखते हुए समृद्धि छोड़कर जा पाएंगे? इस पे चिंतन करें, मनन करें। अगर आपका जवाब नहीं है, तो मेरी तरफ से हाथ जोड़ के विनती है कि अपने ब्रह्मांड की प्रथम औषधालय रसोई घर को पहचाने, क्योंकि यहाँ से हम रसोई घर से ही अपने सुधार कर बीमार भी नहीं पड़ेंगे, अपने खान पान को सही करके, और इन्हीं से उपयोग करके अपनी स्वास्थ्य की रक्षा कर पाएंगे, जिससे कि गंभीर बीमारियां हमारे जीवन में नहीं आएगा। इसके साथ आप सभी से एक संदेश देना चाहता हूँ, एक सूचना देना चाहता हूँ। 15 जनवरी रतनगढ़ गांव, जिला अंबाला, हरियाणा में सुबह 10 बजे से शाम के 4 बजे तक स्वदेशी शिविर रसोई घर ब्रह्मांड की प्रथम औषधालय जागरूकता अभियान के तहत आयोजित किया जा रहा है। आपके आसपास में अगर आप हैं
तो आप इसमें भाग लेकर हमें आशीर्वाद भी दें। आपके पास अनुभव है तो अनुभवों को शेयर करें, सुमित भाई को शेयर करें, हमें शेयर करें। अनुभव के भूखे हैं, हमें अनुभव दीजिए। उन अनुभवों के आधार पे हम वर्तमान पीढ़ी और आने वाली पीढ़ियों को स्वस्थ और समृद्ध बनाने का प्रयास करेंगे। वंदे मातरम, जय जय भारत, जय राज्यवाद, जय रसोई घर। जी चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। वंदे मातरम।